वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक डेली साइफर कोड हैमस्टर कॉम्बैट का क्लेम नहीं किया तो ये वीडियो आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले आप लोगों ने अपने डेली रिवार्ड्स जो हैं वो क्लेम कर लेने हैं। तो आप लोगों ने डेली रिवार्ड के सेक्शन पे क्लिक करना है और आप लोगों ने अपना डेली रिवार्ड जो है ये लाजमी से क्लेम कर लेना है। बहुत सारे लोग डेली रिवार्ड क्लेम करना भूल जाते हैं। जी आप लोगों ने डेली रिवार्ड क्लेम कर लेना है। इसके बाद आप लोगों ने दोबारा एक्सचेंज पे क्लिक करना है और डेली साइफर पे आ जाना है। डी को इनपुट करने के लिए आप लोगों ने एक मरतबा होल्ड करके रखना है, 2 मरतबा आप लोगों ने प्रेस करना है और एक मरतबा प्रेस और एक मरतबा होल्ड करके रखना है। डी को इनपुट करने के लिए 2 मरतबा आप लोगों ने होल्ड करके रखना है और एक मरतबा आप लोगों ने प्रेस करना है। कोड क्रैक हो जाएगा। टेक दी प्राइस पे क्लिक करके अपना रिवार्ड क्लेम कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा।